सुबह की हल्की धूप में एक छोटा सा पपी गली के कोने से निकलता है। उसकी आंखों में मेहनत और उम्मीद दोनों होती हैं। वो झाड़ू लगाता है, दुकान के सामने गिरे कागज उठाता है और बच्चों के लिए पानी लाता है। लोग उसे देखकर मुस्कुराते हैं। दोपहर में थक कर भी पप्पी रुकता नहीं। शाम होते होते गली चमकने लगती है। रात को एक आदमी उसे रोटी देता है। पप्पी खुशी से पूंछ हिलाता है। उस दिन पप्पी समझ जाता है, मेहनत हमेशा रंग लाती है।